एक बेबी पैरेट को सही तरीके से कैसे रखते हैं, इस चीज का आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है। आपकी छोटी छोटी गलतियों से या तो फिर आपका पैरेट बीमार पड़ जाता है या वो मर जाता है। तो अब मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताऊंगा जिससे आप अपने बेबी पैरेट को बीमार होने से बचा सकते हो। इस एज में इनका काम सिर्फ खाना और सोना है, तो हर 1-2 घंटे में इनको परेशान नहीं करना है और इनको आप नीचे फर्श या टाइल्स पे नहीं रखना। सिर्फ खाने से पहले आप इनके साथ 20-25 मिनट निकालो ताकि एक बॉन्ड बने। इस एज में इनको आप या तो फिर नीचे रखोगे या तो फिर अपने बेड के ऊपर बीच में रखोगे। ये नहीं कि हाथों में लेके घूम रहे या बेड के किनारे रख दिया। ऊंचाई वाली जगह पे नहीं रखना है। आपको इनको दिन में 10 बार फीड नहीं करवाना है। आप सिर्फ इनको 3 बार फीड करवाओ। 15 से 20 ml उतना काफी है। और आप चाहे कंफर्टेबल हो चाहे ना हो, लेकिन इनको फीड आप इंजेक्शन से ही देना। और आप सब ध्यान रखना कि खाने में इनको सिर्फ हैंड फीडिंग फार्मूला ही देना है। ये नहीं कि आप अत्तू सत्तू चना सेरेलैक्स ये सब देने लगे और बीच बीच में ये खाना नहीं खाते या खाने में नखरे करते हैं। तो ऐसे में इनको डॉक्टर के पास लेके 5-10 टैबलेट मत खिला देना, बल्कि इंजेक्शन से आपको इनको जबरदस्ती फीड देना है। इनको अलग से पानी मत पिलाना या नहलाना नहीं है और ऐसी जगह पे नहीं रखना है जहाँ इनको बहुत ज्यादा गर्मी लगे। वीडियो पसंद आया तो मेरे अकाउंट को